अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाइयों दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक ठाक, उम्मीद है खैरियत से होंगे। रमज़ान मुबारक सबको। और ये आप देख रहे हैं पी के स्मार्ट असील फार्म, और मैं हूँ आपका अपना भाई पाले ख़ान। ये देखें, ये ऊपर हमने अफ्तारी का एहतमाम किया है। ये मैं जहाँ पे मैं खड़ा हूँ, ये मेरे असील के वो केजेस जो मैंने बनाए हैं ना, उसके ऊपर हमने सेटअप बनाया है। आज मेरी अफ्तारी मेरे फार्म पे है, मेरे वर्कर्स के साथ। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये मेरे वो असील के केजेस हैं। इनकी छत के ऊपर हमने वो किया है, वो सेटअप है। देखें, ये असील अभी तक कुछ हैं, इनको अभी बांधेंगे। ये और भाइयों कुछ फैक्ट्री है हमारे साथ, ठीक है, सीमेंट की उसकी। ये कुछ छोटा सा एहतमाम किया है, आप लोगों को भी दावत देते हैं, आज हैं। अल्लाह सब के रोज़े कबूल करें। बस अफ्तारी का टाइम है, और ये कुछ असील बेचारे बाहर हैं, इनका दरवाज़ा तो खुला है। हाँ चीनी मुनी, क्या हाल है? ये मेरे चीना पटा, और वो मेरा चीना ब्रीडर है। ठीक है, ये टाइगर मादी, ये यहाँ पे इस तरह। ठीक है, ये डबल साइडेड है क्योंकि ये। चलें दोस्तों, दुआ में याद रखें। बस अज़ान में 1 ही 2 मिनट है, और बस अल्लाह आप लोगों को खुश रखे, असील को तमाम को सेट रखे। वो मेरे सेलिंग बर्ड्स हैं, देखें वो। और इसके बाद ये वो कंदारी का पिंजरा है, J1 पंजाबी असील। फिर J1 जो है कंदारी है, J2 जो है J1 जो है वो अगवानी है, सॉरी पंजाबी असील है। J1 जो है वो मेरे कंदारी है। ठीक है, नहीं चलो रोज़ा है, चले रोज़ा भी सही नहीं कर सकता कि J1 कौन है, J2 कौन। J1 पंजाबी असील है, J2 कंदारी है, J3 अगवानी है, J4 मेरे देसी पिंजरा है, और J5 J6 जो हैं वो सेलिंग बर्ड्स के पिंजरे। चले इतना सही कर दिया अभी। ठीक है, ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह आप लोगों को खुश रखे, दुआएं कबूल करें हमारी।